यदि आप उत्तराखंड के हरिद्वार आ रहे हैं तो इन टॉप 5 प्लेस पर जाना मत भूलना। नंबर 1, सबसे पहले आप पहुंचिए हरिद्वार के सबसे प्रसिद्ध घाट हर की पैड़ी पर और वहां पहुंचकर अब सबसे पहले आप करिए स्नान। नंबर 2, स्नान करने के बाद निकल जाइए मां मनसा देवी के दर्शन करने के लिए, जो कि 51 शक्ति पीठों में से एक है और आपको मां मनसा देवी के दरबार से पूरे हरिद्वार के बहुत ही बढ़िया नजारे देखने को मिलेंगे। नंबर 3, हर की पैड़ी के पास स्थित है स्वामी विवेकानंद पार्क, जहां पर भगवान शिव जी की 108 फीट की भव्य प्रतिमा बनाई गई है। नंबर 4, मां चंडी देवी मंदिर, और जो भी भक्त यहां सच्चे मन से मनोकामना मांगता है मां चंडी देवी उनकी मनोकामना अवश्य पूरी करती हैं। नंबर 5, ओम घाट, और हमें तो दोस्तों हरिद्वार में सबसे ज्यादा ओम घाट और हर की पैड़ी पसंद है। आप बताइए दोस्तों, आपको कौन सा घाट सबसे ज्यादा पसंद है? हर हर महादेव।